Listen, students, I gave you some case study and MCQs to write. So, Pushti is going to read one question. Yes, come here. So, assertion she is saying is if force is zero, acceleration is also zero. And the reason is force does not depend upon acceleration. Okay, write down the question. Very good question. Assertion is if force is zero, acceleration is also zero. Reason force does not depend upon acceleration. Self-framed question? Definitely not in any book. Okay. So the options you have to tell are A, B, C, D, and E. Out of these, tell me which one is right. Assertion and reason are true, are correct. And R is reasoning is correct explanation for assertion of assertion. Okay. Second is assertion, reason are true again, but R is not correct explanation of A. Assertion true, reason false. Assertion false, reason true. Assertion, reason both false. Assertion and reason are both false. चलो अब इस क्वेश्चन में कौन सी ऑप्शन आएगी. चलो anyone. First check whether both the statements are correct or not. Is first statement okay? Yes. Is reason okay? Reason true है? No. क्योंकि force depends on acceleration. We know this formula. Force depends on acceleration. So, second statement is wrong. So, assertion is true. Reason is false. Your answer is C. So, your answer is C. This is how you can do these types of questions. Okay? आपने पहले तो check करनी है correctness. आपको doubt तब होगा when both are correct. Then you have to see कि ये जो reason है ये assertion का answer दे रहा है कि उसी की वजह से ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है. If they don't have any connection between them, then you will say option B is right. Okay? If both the statements are correct, then you will check whether there is relation between assertion and reason or not. Is that fine? Chalo, aur koi likha? Dhairya was raising hand. Yes, Dhairya, have you written any question? Read it out. Yes, Dhairya. Assertion लिखिए एक assertion. Mass is a measure of inertia. Mass is a measure of inertia. This is assertion. And reason is reason. Greater the mass, greater is the force required to change the state. Greater the mass, greater will be the force required to change the state of rest or motion. Actually, ये जो reason है वो assertion होनी चाहिए और वो जो assertion है वो reason होना चाहिए. आप इनको interchange कर लो बच्चे. जो reason लिखा है उसको assertion कर लो और जो assertion है उसको reason कर लो. So the assertion is that greater is the mass, greater will be the force required to change the state. And reason is mass is a measure of inertia. Yes, now what do you say? First of all, is the first statement correct?
कि यस अगर मास ज्यादा हो तो हमें ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है, ऑब्जेक्ट हैवी हो, अगर आपके पास एक बहुत थिन बुक है और एक थिक बुक है, इतनी बड़ी बुक है, एनसाइक्लोपीडिया है, तो आपको उसको लिफ्ट करने में ऐसी दो तीन बुक्स बहुत प्रॉब्लम होगी. मोर इज द मास, मोर विल बी द फोर्स रिक्वायर्ड टू मूव द बुक और चेंज द स्टेट. एंड रीजन इज मास इज अ मेजर ऑफ इनर्शिया. सो हाँ धैर्य हम ये रिवीजन हम फेयर कॉपी में करें कि रफ कॉपी में कर ले. चलिए अब इसका आंसर बताओ. पहले बताओ असर्शन करेक्ट है? यस करेक्ट. रीजन करेक्ट है? मास इज अ मेजर ऑफ इनर्जी और नॉट, वो भी करेक्ट है. तो अब बताइए कि ये जो रीजन रीजन है वो उसको एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन को, उसी का सच में रीजन ये कि इसीलिए ऐसे हो रहा है? नहीं कर रहा. नो, व्हाई नो? देखो मोर इज द मास, मोर इज द इनर्शिया. सो वी से मास इज अ मेजर ऑफ इनर्शिया एंड ग्रेटर इज द इनर्शिया, मोर विल बी द प्रॉपर्टी और एबिलिटी इन द बॉडी टू रिजिस्ट टू द चेंज. सो ग्रेटर फोर्स विल बी रिक्वायर्ड. सो यस इट इज द रीजन, इट इज एक्सप्लेनिंग दैट. तो आपका आंसर क्या आएगा अब? ए असर्शन रीजन बोथ आर ट्रू एंड आर इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. आपका आंसर क्या आ रहा था? यस. एनी अदर क्वेश्चन यू हैव रिटन? केस स्टडी लिखा लिखा आपने? हाँ चलो बोलो सर. सुनिए हायर द वेलोसिटी स्मॉलर इज द प्रेशर ऑन. दिखाओ प्रेशर एंड वाइस वर्सा. चलो असर्शन लिखिए. अ रॉकेट वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल और प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम. Principle of conservation of momentum. Reason is higher the velocity, more is the pressure. Smaller. Higher the velocity, more is smaller is the pressure and vice versa. First statement is correct. Is the statement correct first of all? Does a rocket work on the principle of conservation of momentum? Yes. It also works on the principle of Newton's third law. A second statement correct hai kya? Velocity or pressure ka relation hota hai? Kahan pe dekhte ho aap? Humne pressure equal to force over area aapne 8th mein padha hua hai. Smaller is the area, larger is the pressure and vice versa. Hai na? Where do you see the relation between velocity and pressure? Yes, par aapne kabhi padha nahi hai. Hota hai relation, but aapne kabhi padha nahi hai. Pressure aur velocity bhi related hote hai, inversely hi hote hai. So this statement is correct. Theek hai, I'll give you one example. When you use straw for taking soft drinks, cold drinks, तो स्ट्रॉ में जब आप एयर ब्लो करते हो, सक इन करते हो एयर, तो स्पीड ऑफ एयर फास्ट हो जाती है, वहां लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है. तो दैट्स व्हाई द लिक्विड राइजेस फ्रॉम रीजन ऑफ हाई प्रेशर टू लो प्रेशर. तो यस प्रेशर एंड वेलोसिटी आर इनवर्सली रिलेटेड. आप शायद आपको नहीं पता है, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, बट इट इज नॉट एक्सप्लेनिंग इट. ये उसका रीजन नहीं. उसका रीजन एक्शन और रिएक्शन वाला होना चाहिए. उसका कोई रीजन न्यूटन थर्ड लॉ वाला होना चाहिए. So A and R are true, but reason is not correct explanation of it. So कौन सी option correct हुई? B. So option B is correct. Got it? How to do assertion reason question? ठीक है, very good, very good. और भी लिखा है? बोलो. Case study लिखा आपने? चलो यही बोलो.
लिखो assertion. When a gun is fired, it gives a backward jerk. Assertion is, when a gun is fired, it gives a backward jerk. And the reason is, by the law of conservation of momentum, for an isolated system, momentum is always conserved. For an isolated system, momentum is always conserved. So, kya answer hona chahiye iska? Now, I won't be giving you any hint. You tell me. Conservation of momentum. Momentum is conserved. Yes. अब आप बताओ कौन सी है इन चारों में से. अब मैंने एक्सप्लेन नहीं करना, आप बताओ. फर्स्ट चेक वेदर बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट और नॉट. करेक्ट है? यस, बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. रीजन इज, बाय द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, in an isolated system, momentum is conserved. In an isolated system, momentum is conserved. Okay? मतलब statement ही दी हुई है, law of conservation of momentum की statement दी हुई. तो पहले तो both statements are correct. Yes. अब ये बताइए A है कि B है? B है? नहीं, reason ठीक है उसका. ये रीजन ही है कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम में ऐसे होता है क्योंकि ये सिस्टम आइसोलेटेड है. दैट्स व्हाई बुलेट इज बीइंग फायर्ड इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन एंड गन इज रिकॉइलिंग इन द बैकवर्ड. तो ठीक है, उसका रीजन यही है कि जो गन है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में रिकॉइल इसलिए कर रही है क्योंकि मोमेंटम कंजर्वड है, बिकॉज सिस्टम इज आइसोलेटेड. तो ए आएगा इसका आंसर. Answer is A. Assertion, reason both are true and R is correct explanation of A. अब assertion, reason करने का benefit तो तभी है जब आपको सारी पहले theory आती है. तो चलिए let us revise now laws. पहले तीनों laws की only statement. Let us do three laws. Newton's first law of motion. अगर displacement zero है, देखो डिस्टेंस कभी जीरो नहीं हो सकता. अगर कोई ये चीज मूव कर रही है तो कुछ डिस्टेंस कवर करेगी. डिस्प्लेसमेंट कैन बी जीरो. ठीक है, तो आपका टेस्ट है नेक्स्ट मंडे. सिलेबस इज चैप्टर मोशन, सो यू हैव टू प्रिपेयर दीज काइंड्स ऑफ क्वेश्चन. तो कल हम मोशन के असर्शन रीजन केस स्टडी करेंगे. तो मोशन ही रिवाइज कर लेते हैं फिर पहले. ठीक है, क्योंकि आपका टेस्ट फर्स्ट मोशन का है, सो लेट अस रिवाइज मोशन फर्स्ट ऑफ ऑल. तो मोशन में पहले मुझे ये बताइए, व्हाट आर थ्री इक्वेशंस ऑफ मोशन. व्हाट आर थ्री इक्वेशंस ऑफ मोशन. फर्स्ट कौन बताएगा, विच इज द फर्स्ट इक्वेशन. सौम्या, सिर्फ फर्स्ट इक्वेशन बता दो, है क्या? मगन, v इक्वल टू यू प्लस ए टी. सेकेंड क्या है? यू टी. एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वेयर. थर्ड, वी स्क्वेयर माइनस यू स्क्वेयर इक्वल टू टू ए एस. ये तो पहले ऑर्डर में पता होनी चाहिए, बिकॉज समटाइम्स इट्स सेड कि यू सेकेंड इक्वेशन, तो आपको पता ही नहीं सेकेंड है कौन सी इनमें से. सो दिस इज एन ऑर्डर, वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर एंड वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस. ठीक है, ये एक तो आपको लर्न होना चाहिए. फॉर्मूलाज, व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट और स्पीड और वेलोसिटी. स्पीड और वेलोसिटी इज
डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम एक्स भी यूज कर सकते हो, स्पीड और वेलोसिटी इज डिस्टेंस ओवर टाइम और डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। यूनिट ऑफ स्पीड क्या है, व्हाट इज द यूनिट ऑफ स्पीड और वेलोसिटी, इसको एम बोलेंगे हम, मीटर पर सेकेंड। यूनिट ऑफ स्पीड एंड वेलोसिटी इज मीटर पर सेकेंड एंड मोस्टली यू हैव सीन किलोमीटर पर आवर में एक्सप्रेस्ड होती है। तो किलोमीटर पर आवर इज अनदर यूनिट बट द स्टैंडर्ड यूनिट SI यूनिट ऑफ स्पीड एंड वेलोसिटी इज मीटर पर सेकेंड नॉट किलोमीटर पर आवर। सो इफ इन न्यूमेरिकल द वेलोसिटी इज गिवन इन किलोमीटर पर आवर बी कन्वर्टेड इनटू मीटर पर सेकेंड। यस, व्हाट इज द फॉर्मूला बाय विच वी डू दिस, यस यू लास्ट, 1 किलोमीटर पर आवर इज हाउ मेनी मीटर पर सेकेंड, स्टैंड अप, अब बोलो, हाँ, नो नो, हाँ बोलो, फाइव बाई 18 मीटर पर सेकेंड मल्टीप्लाई विद 5 डिवाइड बाई 18। सो टू कन्वर्ट किलोमीटर पर आवर इंटू मीटर पर सेकेंड वी डिवाइड वी मल्टीप्लाई दैट नंबर विद 5 बाई 18। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कन्वर्ट 90 किलोमीटर पर आवर इंटू मीटर पर सेकेंड, करिए कन्वर्ट 90 किलोमीटर पर आवर इंटू मीटर पर सेकेंड। ठीक है, एक्सेलरेशन, फॉर्मूला ऑफ एक्सेलरेशन इज चेंज इन वेलोसिटी ओवर टाइम वी माइनस यू ओवर टी एंड यूनिट क्या है इसका, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर is the unit of acceleration. Formula is change in velocity over time, v minus u over t. ठीक है, what is deceleration, who will tell me, what is deceleration, what is the other name of deceleration, what is deceleration, retardation, retardation is also called deceleration, pata hai na aapko. एंड वॉट इज रिटार्डेशन, जस्टलीन रिटार्डेशन मतलब क्या होता है, सिंपल है, एक्सेलरेशन की सिस्टर को बोलते हैं ना रिटार्डेशन, क्या होती है, नेगेटिव एक्सेलरेशन। ठीक है, ओके, रिटार्डेशन इज नेगेटिव एक्सेलरेशन, सो वॉट विल बी द यूनिट ऑफ रिटार्डेशन, माइनस थोड़ी लगाएंगे हम यूनिट में, अगेन मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर, unit of acceleration, retardation, both, that is meter per second square only, is that okay, fine, so ye aapke main formulas, average speed ka formula, what is the formula of average speed, if distance is same, agar aap home to school, school to home aa rahe ho with different velocities, आई टोल्ड यू एक बार आप बाई फुट आ रहे हो, दूसरी टाइम आप ऑटो से चले जाते हो, तो आपकी स्पीड्स आर डिफरेंट, तो हाउ विल यू कैलकुलेट एवरेज स्पीड फॉर द जर्नी, हाउ विल यू कैलकुलेट एवरेज स्पीड, फॉर्मूला, नो नो नॉट एट ऑल, उसका अलग से फॉर्मूला डिराइव किया था, किसी को आता है एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड व्हेन डिस्टेंस इज सेम, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला है 2v1v2 ओवर v1 प्लस v2, याद है आपको, बिल्कुल भी याद नहीं है, हमने कार का एक न्यूमेरिकल किया था, ये कार है दैट इज गोइंग फ्रॉम ए पॉइंट टू बी पॉइंट सेपरेटेड बाय 100 मीटर
with a velocity of 40 km per hour and returns back from B to A with a velocity of 60 km per hour, what is the average speed of the car for the whole journey? अगर आपको याद हो, नहीं याद है ना बिल्कुल भी फॉर्मूला, ये है, keep this formula in mind. और थ्री के लिए मैंने आपको क्या बताया था, अगर थ्री इक्वल पार्ट हो डिस्टेंस के, थ्री ओवर वन ओवर वी वन प्लस वन ओवर वी टू प्लस वन ओवर वी थ्री. अब अगर हमें MCQs आने हैं तो एटलीस्ट हमें सभी के यूनिट और एक्सप्रेशन तो आने चाहिए ना, ठीक है ना. तो ये क्या है, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला, नोट करिए. एवरेज स्पीड, ये वो केस है व्हेन डिस्टेंस इज सेम, व्हेन डिस्टेंस इज सेम, एवरेज स्पीड. गॉट इट? वी एवरेज लिखा हमने इसको, एवरेज ए वी. सो राइट एन न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन दिस. कार वाला तो करवाया हुआ है, लेट अस डू अनदर न्यूमेरिकल. लिखो रोहन रिचेज स्कूल बाय एन ऑटो रिक्शा. रोहन रिचेज स्कूल बाय एन ऑटो रिक्शा मूविंग विद अ वेलोसिटी ऑफ, मूविंग विद अ स्पीड ऑफ 25 किलोमीटर पर आवर, मूविंग विद अ स्पीड ऑफ 25 किलोमीटर पर आवर फ्रॉम हिज होम, फ्रॉम हिज होम. आफ्टर द फुल ब्रेक, आफ्टर द फुल ब्रेक ही गोज बैक होम, he goes back to home by foot moving with a speed of, he goes back to home by foot moving with a speed of 5 km per hour. aap to slow hi chalte ho na, hai na, to approximately 5-6 km per hour ki speed hogi. calculate the average speed for his journey, कैलकुलेट एवरेज स्पीड फॉर हिज होल जर्नी, ठीक है. सो वी विल यूज दिस फॉर्मूला बिकॉज डिस्टेंस इज सेम, डिस्टेंस बिटवीन होम एंड स्कूल इज सेम एज डिस्टेंस बिटवीन स्कूल एंड होम. तो सेम डिस्टेंस है तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, हम वी टू आएगा, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे. सो जस्ट पुट इन द वैल्यूज, वी वन क्या है जो पहले उसकी ऑटो वाली स्पीड है, V2 क्या है जो उसकी अपनी स्पीड है 5, और V1 प्लस V2. करिए सॉल्व इसको. ठीक है, ट्वेंटी फाइव बाय थ्री आ रहा है. और जब आपने स्पीड दी और स्पीड ही निकालनी हो देन यू नीड नॉट कन्वर्ट इट इनटू मीटर पर सेकेंड. तब किलोमीटर पर आवर में दी थी, आंसर भी किलोमीटर पर आवर में आ जाएगा, नो प्रॉब्लम. कन्वर्ट इट इनटू पॉइंट्स आल्सो, 8 पॉइंट, 8 पॉइंट कितना आ जाएगा, 3, 8.3 किलोमीटर पर आवर. ओके फाइन, तो उसकी एवरेज पूरे डे की रही 8.3 किलोमीटर पर आवर. गॉट दिस? क्लियर नाउ? ओके, सो आफ्टर दैट लेट्स राइट अनदर, डू अनदर क्वेश्चन ऑन ग्राफ्स. लिखिए अ वुमेन, या कोई डाउट यहां तक, इफ यू वांट टू आस्क एनीथिंग यू कैन आस्क. Yes, any doubt up till here? Then graphs are also there. Graphs bhi hain syllabus mein, hai na? So let us do a question on graphs now. Yes? Any doubt? A woman starts from her home. A woman starts from her home at 9 a.m.
एंड रीचेस हर ऑफिस एंड रीचेस हर ऑफिस 2.5 किलोमीटर अवे एंड रीचेस हर ऑफिस 2.5 किलोमीटर अवे कॉमा स्टेज देयर टिल 5 PM स्टेज देयर टिल 5 PM and returns home by an auto rickshaw moving with a speed of 25 kilometer per hour comes reaches home by an auto rickshaw moving with a speed of 25 kilometer per hour वहां शुरू में लिख लो वहां थोड़ा डाटा इनकम्प्लीट हो गया दैट she reaches her office with a speed of 5 kilometer per hour reaches office with a speed of 5 kilometer per hour comma 2.5 meter away whatever आगे वो सब सीन करना क्या है इसमें plot xt graph of her motion उसका पूरे डे का एक्सटी ग्राफ प्लॉट करना है आपको लेबल्ड प्लॉट एक्सटी ग्राफ कैन यू डू दैट टाइम हम ले लेते हैं मिनट्स में और ये हो गया आपका एक्स डिस्टेंस इन किलोमीटर तो फर्स्ट ऑफ ऑल शी स्टार्ट्स फ्रॉम होम एट 9 AM 9 AM पे स्टार्ट करती है ठीक है और 5 किलोमीटर पर आवर से जाती है मतलब यूनिफॉर्म स्पीड से जा रही है कितने बजे पहुंची हाउ विल यू फाइंड द टाइम यस की स्लोप कैसे आपको जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप क्या बताती है स्पीड ना सो दैट मीन्स द स्लोप इज गिविंग यू 5 किलोमीटर पर आवर स्पीड की वैल्यू तो लेट अस फाइंड टाइम यूजिंग द फॉर्मूला स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस ओवर टाइम अब डिस्टेंस कितना है ऑफिस इज 2.5 किलोमीटर अवे ये ऑफिस पहुंच गई ना वो कितना दूर था घर से 2.5 किलोमीटर अवे इट वॉज यू वॉन्ट टू फाइंड टाइम टू रीच द ऑफिस कितना टाइम लगा उसको टाइम इज डिस्टेंस ओवर स्पीड इसको इधर ले जाइए time will be distance upon speed right how much is the distance 2.5 and what is the speed 5 kilometer per hour to kitna aa gaya 0.5 ye hour mein hai na distance was 2.5 kilometer and time was 5 kilometer per hour kilometer kilometer cancel ho gaya to ye hour mein aaya na time aapke paas What is 0.5 hour? 1 hour में कितने मिनट होते हैं 60 मिनट होते हैं ना 1 hour is 60 मिनट तो 30 मिनट में मीन हाफ एन आवर इट टेक्स टू हर टू रीच द ऑफिस इसका मतलब इफ शी स्टार्टेड एट 9 AM व्हेन डज शी रीच द ऑफिस एट 9:30 तो आपको टाइम लेबल करना है ना पूरा लेबल ग्राफ बनाना है कितने बजे ऑफिस गई 9:30 पे पहले वन पार्ट इज दिस इज दैट क्लियर हमें डिस्टेंस दिया हुआ था वी वर गिवन स्पीड आल्सो वी फाउंड टाइम टू रीच द ऑफिस फर्स्ट ऑफ ऑल सो हाउ मच टाइम डज इट टेक टू रीच द ऑफिस सो इट टेक्स 30 मिनट्स टू रीच द ऑफिस नो इधर आइए सेकंड मिनट सो इट टेक्स 30 मिनट्स टू रीच द ऑफिस अब उसके बाद क्या होता है 5 o'clock तक शी स्टेज इन द ऑफिस 5 PM हो गए यहाँ पे
5 बजे तक ऑफिस में इसकी पोजीशन चेंज नहीं हुई तो ये कांस्टेंट हो गया। उसके बाद घर से आप करके लाओगे, कितने टाइम में वो वापस जाएगी? अब वो वापस जाएगी 25 किलोमीटर पर आवर से, अगेन डिस्टेंस वही है 2.5 किलोमीटर, बट द स्पीड इज नॉट 25। टाइम निकाल लोगे वो वहां पे लेबल करोगे। तो कल मैंने पूछा है आपसे आंसर, व्हाट इज आंसर, गॉट इट? सो दिस टाइम यू विल फाइंड आउट योरसेल्फ एंड टेल मी टुमारो।